अक्सर चेंज ऑफ वेदर के कारण हमें सर्दी जुकाम हो जाता है, जिसके लिए हम बहुत सारी दवाएं खाते हैं। उन दवाओं के बहुत सारे साइड इफेक्ट होते हैं। मैं एक्यूप्रेशर का एक सिंपल ट्रीटमेंट आपको बताऊंगा जिससे आप बिना दवाओं के भी ठीक हो सकते हैं। ये देखिए, अंगूठे पर 2 ऑरेंज कलर के सर्किल बनाने और 2 स्काई ब्लू कलर की आउटलाइन बनानी है मिडिल जॉइंट पर। तो ये ट्रीटमेंट आप करेंगे तो उसके बाद आपको सर्दी जुकाम के लिए दवाई नहीं खानी पड़ेगी।